हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत करता हूं फिर से एक नई और एक्साइटिंग वीडियो में। और मैं आपको आज बताने वाला हूं कि आप अपने मोबाइल में वीडियो रिंगटोन कैसे लगा सकते हैं। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पर देखा वैसा ही वीडियो होने वाला है। और जो मैं आपको बताने वाला हूं उसके जरिए अगर आप चाहें तो किसी के पर्सनल नंबर पर वीडियो रिंगटोन लगा सकते हैं, या आप पूरे कॉन्टैक्ट लिस्ट के लिए लगा सकते हैं, या किसी का फोटो भी आप लगा सकते हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। अगर आप भी अपने मोबाइल में वीडियो रिंगटोन लगाना चाहते हैं तो बहुत ही सिंपल है, आप बहुत ही आसानी से लगा पाएंगे। सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। यही एप्लीकेशन है, देख लीजिए। एप्लीकेशन का नेम है वीडियो रिंगटोन। ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, लिंक मैं आपको दे दूंगा। डाउनलोड करने के बाद आपको ओपन करना है। ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा वीडियो रिंगटोन का, तो इस पर आना है और परमिशन दे देना है, जो भी परमिशन आपसे मांगेगा। तो मैं पहले से यूज कर रहा हूँ इसलिए परमिशन नहीं मांगा, कुछ खास परमिशन नहीं मांगेगा, तो आपको परमिशन दे देना है। और परमिशन देकर वीडियोज पर आ जाइएगा। वीडियोज पर आ जाएंगे तो बहुत सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे और आप गैलरी से भी वीडियो को ले सकते हैं। तो मैं गैलरी से नहीं लूँगा, इसमें एक वीडियो को ले लेता हूँ इसी में से। और जैसे ही वीडियो को आप सिलेक्ट करेंगे तो एक ऑप्शन आ जाएगा नीचे सेट थीम का, इस पर आपको टच करना है। तो सेट थीम पर आप जैसे ही टच करेंगे तो अब आपसे पूछेगा कि आप पूरे कॉन्टैक्ट के लिए कर रहे हैं, पूरे नंबर के लिए, या किसी पर्सनल नंबर के लिए। तो मैं पूरा अपने मोबाइल में जितने भी नंबर है सभी नंबर के लिए कर रहा हूँ, तो ऑल कॉन्टैक्ट कर दूंगा तो ये हो जाएगा। और उसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा बैकग्राउंड्स का। नीचे ऑप्शन बैकग्राउंड्स का, इस पर आप बैकग्राउंड भी लगा सकते हैं वीडियो अगर आप नहीं लगाना चाहते हैं तो। उसके बाद आपको एक कॉल बटन्स का ऑप्शन मिल जाएगा, यानी जो आप कॉल रिसीव करते हैं और रिजेक्ट करते हैं, यानी ग्रीन और रेड बटन, तो वो भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, अलग अलग डिज़ाइन में कर सकते हैं, देख लीजिए। और जैसे ही आप कॉल बटन पर टच करते हैं तो वो बटन सेट हो जाएगा। उसके बाद नीचे आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है प्रीव्यू का, उस पर आएंगे तो आप क्या क्या सेटिंग किए हैं, कौन सा वीडियो लगाए हैं, कौन सा बटन लगाए हैं, सब प्रीव्यू में आपको मिल जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं फ़ोटो के बारे में कि आप फ़ोटो कैसे लगाएंगे। वीडियो तो आप लगा लिए, आप फ़ोटो कैसे लगाएंगे। तो बैकग्राउंड्स पर आना है और बैकग्राउंड्स पर आएंगे तो ऊपर आपको एक गैलरी का ऑप्शन मिल जाएगा। ऊपर, सबसे ऊपर, मैं भूल गया था बताना इसीलिए लास्ट में बता रहा हूँ। तो गैलरी पर आकर आप फ़ोटो को लगा सकते हैं। जैसे ही कॉल आएगा तो फोटो दिखाई देगा, अगर आप वीडियो लगाएंगे तो वीडियो दिखाई देगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और एक कमेंट जरूर कीजिएगा, क्योंकि मैं सभी लोगों का कमेंट पढ़ता हूं और रिप्लाई भी देता हूं। और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगला वीडियो में आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।